ओए फौजी खड़ा हो। क्या कर रहा है हमारे इलाके में? कुछ नहीं, मैं रास्ता भटक गया था। रास्ता भटक गया था? झूठ बोलता है। ओए चेक कर, जैन में से कुछ झाड़ा है। इस फौजी ने तो यहाँ बम लगाया है। साले फौजी हमारे इलाके में बम लगाता है। चल सरदार के पास। तू इस फौजी के पास खड़ा रहे, मैं जाके सरदार को बुला के लेके आता हूँ।